हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते, जय जगन्नाथ। देखंतु मु प्रेसटिए आनी घर को पूजा करुँची केमिति, किंतु घर को जहाँ भी जिनस आने मु पूजा करके यूज करे। आज मु केबे भी शेयर कर नथली, आज प्रथम थर शेयर करुँची आपनक सहित। आपण माने भी एमती करंती कि नाही निश्चय कहिबे। मु तो जो जिनस आने ना कहीं मु पूजा करके यूज करिया पई कि मते खुशी लगे। जय जगन्नाथ। रहिले नमस्ते।